छूट जाए दुख होइबो ना करी बुझाइबो ना करी लोग अभी तो चरगुना लोगों की चल अपने को लिस्ट में कैमरा देख साला एगो रूमा लिख लो। नमस्कार, मैं हूं अमानुल हक। आप देख रहे हैं मेरी पहचान न्यूज। आज मैं पश्चिम चंपारण जिले के बैरिया थाना अंतर्गत हूं। आप जो ये देख रहे हैं सामने, ये देखिए किस तरह से बाढ़ का पानी यहाँ का तबाही मचाया हुआ है। इस कदर देखिए, ये हाल के दिनों में ही नेपाल में भारी बारिश होने के कारण इस तरह की तबाही इस क्षेत्रों में हुआ है। मैं अपने दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि ये यहाँ से कुछ दूरी पे गंडक नदी है और ये गंडक नदी वाल्मीकि नगर बराज से निकलते हुए इस रास्ते से क्रॉस करते हुए गोपालगंज एरिया में चला जाता है। और ये जो है ये पश्चिम चंपारण का क्षेत्र है जो बाढ़ का पानी बुरी तरह से तबाह किए हुआ है। देखिए यहाँ ये सामने घर वगैरह बना हुआ है। देखिए एक आदमी जा रहे हैं यहाँ, देखिए पानी के अंदर पार करके वो अपने घरों में जाएंगे आगे की स्थान की तरफ। जैसे घर डूबा हुआ है बारिश के पानी से, और इसे बारिश का ही पानी कहा जाएगा क्योंकि नेपाल में भारी बारिश होने के कारण पानी का बहाव इस कदर गंडक नदी से चला है। और हाल के दिनों में मैं ये बता दूं कि जो वाल्मीकि नगर बराज है वहाँ से काफ़ी मात्रा में गंडक बराज से पानी छोड़ा गया है। वही पानी आकर इन क्षेत्रों को तबाह किए हुआ है। मैं समझता हूं कि इन क्षेत्रों में बैरिया का इस तरह से पानी चारों तरफ लबालब भरा हुआ है। आप देखिए चारों तरफ दूर दूर तक देखिएगा पूरा पानी भरा हुआ है। ये सामने आप जो देख रहे हैं, ये देखिए मड़ई फूस का घर है, इसमें लोग रहते हैं और यहाँ से पानी आने के कारण लोग यहाँ से पलायन कर गए हैं। पलायन करने के बाद में इस क्षेत्रों से ऊँचे स्थान पर बांधों पर लोग अपना शरण लिए हुए हैं। अपने हिसाब से काफ़ी तबाह हैं इन क्षेत्र के लोग। इन्हें सरकारी सहायता के नाम पर अब तक कुछ भी नहीं प्राप्त हो सका है और काफ़ी दिक्कत में लोग इस क्षेत्र के लोग हैं। मैं अपने दर्शकों को ये भी बताना चाहता हूँ कि ये हर साल बाढ़ के दिनों में यहाँ तबाही मचाता है ये पानी, बारिश का पानी। और अभी बरसात के दिनों में तो यहाँ बारिश का मौसम रहा नहीं, इसलिए ये आखिरी ये अक्टूबर के महीने में बारिश का पानी यहाँ पहुँचा हुआ है और चारों तरफ तबाही मचा रहा है। आने वाले दिनों में ही नहीं, ये एक सप्ताह से ये पूरा बुरी तरह से यहाँ तबाह किए हुआ है और काफ़ी लोग इससे प्रभावित है और लोग खाने के लिए मोहताज है। और जो जानवर है, जो लोग पाले हुए हैं पालतू जानवर, वो खाने के लिए भी मोहताज हैं। उन लोगों को भी दाना और चारा, हरा चारा नहीं मिल रहा है। आज मैं अपने दर्शकों को दिखाऊंगा बाढ़ से कितने लोग प्रभावित हैं पश्चिम चंपारण के अंदर। इसी बीच मैं आया हूँ सिंघई पिपरा घाट पे। मैं इनसे पूछता हूँ कि यहाँ किस तरह से बाढ़ की पानी से तबाही मची हुई है, इसके बारे में हम इनसे जान। क्या नाम हुआ आपका? देवनाथ प्रसाद। बताइए बाढ़ का पानी इधर कैसे आया? बाढ़ का पानी एक बैग नेपाल से आया और एक बैग धान, फसल, माल जाल सब तबाह होने लगा। अभी दियर क्षेत्र में घर डूबा हुआ है, पका हुआ धान सब पानी में डूब गया है। यहाँ पर तबाही ही तबाही है। पिपरा घाट सिंघई में घोड़ैया पर कट रहा है नदी, वहाँ पर काम हो रहा है बहुत धीरे धीरे, कोई तेजी से काम नहीं हो रहा है, बांध टूटने वाला है। अच्छा, ये बाढ़ का पानी अचानक आने से क्या नुकसान हुआ है लोगों को? जो धान पक रहा था, फूट रहा था, सब चला गया। सब चला गया। और जो लोग घर बना के रह रहे थे यहाँ, उनका भी घर कई आदमी को दह गया है। मुखिया जी के नाव से आदमी को खींचा गया है और लोग वहाँ पर ऊंच जगह पर है, उनको भी खींचा जा रहा है। नाव बाढ़ के पानी आने से अंदर से लोगों को निकाल के बाहर लाया जा रहा है। तो वो लोगों का खाने पीने का साधन? कोई साधन नहीं है, अभी आया नहीं है। मुखिया जी बुलाकर कुछ लोग खिला रहे हैं। यानी उन लोग काफ़ी प्रभावित है यहाँ से। देखिए ये बारिश का मौसम है, अभी बारिश भी हो रहा है और इसमें हम लोग इस बाढ़ का क्षेत्र में दौरा भी कर रहे हैं और ये अभी नाव पर सवार हैं हम लोग। देख रहे थे मेरी पहचान न्यूज पर। अब बने रहे मेरे न्यूज चैनल पे। इस तरह का वीडियो बराबर लेकर आता रहता हूं। अभी बाढ़ से संबंधित, अभी बाढ़ का मौसम है, इस पर आधारित कई रिपोर्टें मैं तैयार कर रहा हूं और अपने अगले वीडियो में इसे दिखाने की कोशिश करूंगा।